अगली खबर जो साझा कर रहे हैं वो राजधानी लखनऊ से है, जहां पर कोडीन कफ सिरप मामले में बड़ी और कड़ी कार्रवाई देखने को मिली। शुभम जायसवाल का पासपोर्ट निरस्त हुआ है। रेड कॉर्नर नोटिस के बाद पासपोर्ट रद्द हो गया है। अब शुभम का दुबई में रहना अवैध होगा। ड्रग माफिया की विदेश में घेराबंदी, अब शुरू होगी प्रत्यर्पण की प्रक्रिया। नशीली दवाओं के काले कारोबार के खिलाफ एसटीएफ ने अब तक की सबसे बड़ी चोट की है। कोडीन सिरप तस्करी के मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल का पासपोर्ट विभाग ने रद्द कर दिया है। रेड कॉर्नर नोटिस के बाद अब पासपोर्ट छिन जाने से शुभम का दुबई में ठिकाना पूरी तरह अवैध हो गया है। विदेश मंत्रालय अब उसे डिपोर्ट कराने की तैयारी में है। कानून का घेरा इतना सख्त है कि अब समंदर पार भी आरोपी की खैर नहीं है। जल्दी उसे बेड़ियों में हिंदुस्तान लाया जाएगा। तो ये बेहद बड़ी अपडेट आपको बता रहे हैं राजधानी लखनऊ से। ये बड़ी खबर है, जहां पर कोडीन कफ सिरप मामले में कार्रवाई हुई है। शुभम जायसवाल का पासपोर्ट निरस्त हुआ है। रेड कॉर्नर नोटिस के बाद पासपोर्ट रद्द हुआ है। तो ये बेहद बड़ी अपडेट। ड्रग माफिया जिसने सभी की नाक में दम कर रखा हुआ था, अब उसका चैन सुकून जाने वाला है, क्योंकि वो विदेश से भारत आने वाला है। सरकार की बड़े स्केल पर तैयारी है। शुभम जायसवाल का स्वागत बहुत सी धाराओं, पुलिसिया डंडे और बहुत सी पूछताछ और सख्ती के साथ होने जा रही है। हजारों लोगों की जिंदगी बर्बाद करके सोचा कि विदेश में ऐश होगी, लेकिन ऐश नहीं। फिलहाल हिंदुस्तान में वापसी हो रही है। अब शुभम का दुबई में रहना अवैध है। ड्रग माफिया की विदेश में घेराबंदी की जा रही है। रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया था और अब प्रत्यर्पण की प्रक्रिया अमल में लाई जाएगी। अब शुभम का दुबई में रहना अवैध होगा, मुश्किल हो जाएगा। ड्रग माफिया की विदेश में घेराबंदी, अब शुरू होगी प्रत्यर्पण की प्रक्रिया। तो ये बड़ी अपडेट आपको बता रहे हैं राजधानी लखनऊ से। ये बड़ी खबर है, शुभम जायसवाल का पासपोर्ट निरस्त कर दिया गया है। रेड कॉर्नर नोटिस के बाद पासपोर्ट रद्द किया गया है। अब शुभम का दुबई में रहना मुश्किल है।